भाई मैं आ गया। हाँ ठीक है, बैठ जा। अबे तूने आते ही नुकसान कर दिया। चल इधर दे, मैं काट देता हूँ। हाँ लेकिन आराम से काटना। अबे तूने नई चाकू तोड़ दी। चल जाके सब्जी बना। आज तो ऐसा सब्जी बनाऊंगा कि भाई खुश हो जाएगा। पनौती आदमी, तू मेरे घर में रहने लायक ही नहीं है। चल जल्दी निकल यहाँ से। वाओ कितनी मस्त वेब सीरीज है, इसे देख के तो मजा ही आ गया। अबे ये मिर्ची कौन डाल गया? अरे ये पानी नहीं, केमिकल है। सॉरी भाई, हो सके तो मुझे माफ कर देना। अब जाके थोड़ी राहत मिली। अबे ये क्या है?